Okay, good afternoon. We are talking about the development of the kidney, and I think I have very lately realized that this WhatsApp is a very good, powerful tool in our hand to teach something which I feel that I have not totally told you, though WhatsApp ke through I give you those contents. So today also I would be dealing more about the development. And the clinical I will tell you shortly, and remaining I will give you in the all the notes that I give you generally. ठीक है, so that way you can add up to it. क्योंकि हम लोग को complete भी करना है, बहुत लंबा है development of the urinary system, then the genital system. CVS would take around 5-6 classes, is the toughest. वो भी बाकी है, and छोटे मोटे और development of diaphragm and all those things are there. So I'll be using this WhatsApp to teach you what I go very fast over here. We are talking about the development of the kidney, and let's just recapitulate it once very quickly. We talked about the how the kidney is developed from the genitourinary system, rather is developed from two parts. Okay. I would also tell you how to draw very simple diagram to explain big things. Okay, so the diagram I'll draw today will be more simpler. What I have taught, just quickly I am going through what I have told you. Okay, so one diagram which you all have drawn many times is this one. Not using colors, just to save time. This is a very simple diagram which you can draw to explain a lot of things. Okay, this is the ectoderm, this is the endoderm, and this is the mesoderm. And mesoderm has three parts. You all know paraaxial, which forms the stomite, the intermediate, which will form the genitourinary system, and the lateral plate. Lateral plate again, lateral plate mesoderm. Itna late bataya karo yaar, disturbance hota hai. The lateral plate mesoderm is having a cavity, which is the intraembryonic serum. Intraembryonic serum, which is dividing it into somatopleuric, lateral plate mesoderm, and plastropleuric. Okay, so ये दो में तो basically lateral plate mesoderm है. ये बहुत simple diagram है. So this diagram can be used. Okay. इंट्राएम्ब्रियोनिक सीलम, समय की जरूरत नहीं है लिखने का, तो सिर्फ लैटरल प्लेट, इंटरमीडिएट, सोमाइन और पैरा एक्सियल मेसोडर्म. न्यूरल ट्यूब, न्यूरल ग्रूव, बाद में न्यूरल ट्यूब बनेगा, नोट ऑफ ऑर्डर बना सकते हो. ठीक है, एक सिंपल डायग्राम है. फ्रॉम दिस व्हेन यू आर लेबलिंग इट, यू विल जस्ट लेबल एवरी पार्ट. यू विल लेबल द पैरा एक्सियल इंटरमीडिएट मेसोडर्म. And lateral plate mesoderm, you can write somatopleuric, plagnopleuric, intraembryonic coelom, depending on if time is there or not. And then you can write that from this, from intraembryonic mesoderm, the genitourinary system is formed. Okay? And just repeating what I have already told you. Okay? Dusra banta hai from the coelom. Again, from the coelom, we have many times drawn this diagram. When you have this you don't need to draw this diagram, I'm just telling you just for reminder.
this is the gut, okay? This is the gut, and I have told you this is the foregut, midgut, and the hindgut. I also told you that this is the diverticulum which is coming, which is the allantois. ठीक है, foregut, midgut, for those who don't study, उसके लिए मैं रिपीट कर रहा हूँ, फिर से सुन लो एक बार. We have the foregut, midgut, and the hindgut, and there is the allantois coming from the hindgut, and the part which is of the hindgut, which is after the allantois, is called the cloaca. हमने बोला था, ठीक है? तो cloaca से बनेगा urogenital urinary system, and you should know what is cloaca. Cloaca is the part of the hindgut which is distant to the allantois. ओके, तो ये तो तुमको अगर डिफिकल्ट लग रहा है तो ये डायग्राम नहीं बनाओ, तुम और सिंपल डायग्राम बनाओ, बिकॉज ये तुमको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि व्हाट इज क्लोएका, अगर भूल गए हो तो. लॉट्स ऑफ थिंग्स आर बीइंग टॉट, ओके, फिजियोलॉजी का है, बायोकेमिस्ट्री के साइकिल्स है, एनाटॉमी में, एम्ब्रियोलॉजी के अलावा लॉस है, बहुत चीजें हैं. मेरे लिए तो आसान है, बट आई अंडरस्टैंड कि आप लोग भूल नहीं सकते क्योंकि नई नई चीजें पढ़ रहे हैं, तो मैं एक बार रिपीट जल्दी से कर दे रहा हूँ. सो सपोजिंग अगेन सपोजिंग हमने सिर्फ हाइंडगट बनाया, ठीक है, ये फिर बहुत सिंपल डायग्राम है. ठीक है, ये एलेंटॉइस है. सपोजिंग दिस होल इज द हाइंडगट एंड दिस पार्ट इज द क्लोएका आफ्टर द एलेंटॉइस. ओके, then I told you how there is a urorectal septum that is formed. A urorectal septum is formed where? In the cloaca, not in the hindgut. Whole is hindgut, but this part is cloaca. So urorectal septum is formed, and the pulpus of this septum is divided into two parts. PR, pulpus, okay, I told you, primitive rectum and primitive urogenital sinus. So the second part that is forming the genital urinary system is the primitive urogenital sinus. So what we write here, primitive urogenital sinus, or as I love to say, this is the part. So it's intermediate meroderm or प्रिमिटिव यूरोजेनाइटल साइनस या क्लोएका भी कहोगे तो ठीक है, बट क्लोएका का पर्टिकुलर चीज बना रहा है. तो दिस टुगेदर विल फॉर्म द जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम. ठीक है, तो ये दूसरा डायग्राम जो बहुत सिंपल है, हम चाहेंगे कि आप इसे बनाएं, आगे से नॉक करके परमिशन लेके आया करो. ठीक है, तो दिस अनदर सिंपल डायग्राम. द सीक्वली ऑफ दिस डायग्राम, इस डायग्राम का नेक्स्ट पार्ट क्या होगा, इस डायग्राम का नेक्स्ट पार्ट क्या होगा कि पूरा सेप्टम बन करके और दोनों अलग अलग हो जाएगा. अगेन वेरी सिंपल, यहां पर देयर वाज़ द क्लोएकल मेम्ब्रेन आल्सो दैट यू हैव टू ड्रॉ, रिमेंबर द क्लोएकल मेम्ब्रेन इज टू बी ड्रॉन, एंड लेटर व्हेन द सेप्टम इज फॉर्म्ड, सो नाउ यू हैव. And this is the urorectal septum, which we have dash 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 kar diya. So now you can draw a separate pulpus, okay? Primitive rectum and primitive urogenital sinus, and you can draw the cloacal membrane into two parts, okay? The urogenital membrane and the anal membrane. So ye bahut simple diagram hai, ye koi difficult hai diagram, ye to bana sakte ho, bahut simple diagram hai. And when you are explaining, you have to explain things. And this diagram is saying a lot of things. See how you know people. You need to label it. You need to know primitive rectum and primitive urogenital sinus. So all of you, please, simple diagram say, ye sab cheeze bata sakte ho. Okay? Then I told you how the... Now, these are the two things that start the development of the urogenital sinus. We will talk about the intermediate meroderm, because this is forming the kidney and the ureter, okay? This will form the bladder and the urethra, जो हमने नहीं पढ़ाया है, तो इसको हम हटा ले रहे हैं, इसे याद रखना, सब में ठीक है, पूरा urinary system and urogenital इन दोनों से बनता है. हमने डिस्कस किया है intermediate meroderm से कैसे किडनी बनाना, ठीक है, वो मैं आपको फिर से बताऊंगा.
form. Again, let's take very simple diagram. I was just thinking maybe the diagrams I have given can't be drawn very easily in the exam because we have so many other diagrams to learn. So, I have simplified it. I am telling you. All the simpler diagrams. Then, it's all in your book, different books. I don't know. Some are from Inderbir, some are from Vishram Singh, some are from other books that I refer to. This may have a good diagram, simple. Lage, hum utha ke main le aaya hum aapko bhi. Then we have, supposing this is the gut. Okay. So you have this the gut, okay, the section of a gut that I have drawn over here, and this is the dorsal mesentery, and this is the posterior abdominal wall. Okay. In the posterior abdominal wall, what did I tell you? I told you that the intermediate mesoderm is forming a longitudinal thickening in the posterior abdominal wall. Bataya tha? Yaad aa raha hai? Forms a longitudinal thickening in the posterior abdominal wall. So this is your posterior abdominal wall and there is a depression in it. Yahan par ek longitudinal thickening hai, jise hum intermediate mesoderm shuru mein kahenge. We'll call it as the intermediate mesoderm. This is the intermediate mesoderm. This is the dorsal mesentery. So, dorsal mesentery, intermediate mesoderm. Okay. So what did I say? I am repeating and please just correlate with the diagram. I told you that the intermediate mesoderm, which I have mentioned over here, the intermediate mesoderm, they form a longitudinal thickening from the cervical to the sacral region, okay, which is on either side of the midline. This is the midline. And it's on either side of the dorsal mesentery. This is the mesentery, this is the gut. Okay. So, dorsal mesentery ke either side mein, posterior abdominal wall mein, there is a intermediate mesoderm. Later, this intermediate mesoderm, what term did I use? Urogenital ridge. Kya banaya tha? Urogenital ridge. Okay. So, intermediate mesoderm urogenital ridge, bas naam badal diya humne. Okay, now this urogenital ridge is dividing into two parts. So again with a very simple diagram you can show over here. This diagram won't even take 30 seconds to be drawn. Ab tum chaho to dono side banao bhi mat. Okay, now it's divided into two part. One is the medial part, which is the genital ridge, which will form the gonads and all ovary, testes and all those would be formed from this. This is the genital ridge. And another one is called the nephrogenic cord. ठीक है, तो यूरोजेनाइटल रिज जो था ये दो पार्ट में हमने बताया था, ये सब पढ़ाया हुआ है आप लोगों को, मैं एक बार जस्ट रिवाइज कर रहा हूं. यूरोजेनाइटल रिज, तो जेनाइटल रिज बन गया और यूरो जो था दैट इज अ नेफ्रोजेनिक कॉर्ड. मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूं कि डेवलपमेंट ऑफ किडनी मुझे समझने में एज अ स्टूडेंट बहुत टाइम लगा था, तो आप लोग भी समझे होंगे कुछ और कुछ नहीं समझे होंगे, तो एक बार फिर से क्लियर करते जा रहे हैं. कहीं भी डाउट होगा आस्क मी आफ्टर द क्लास or in the DH, okay, but it's very simple actually. So now this is divided into two part. The medial part is the genital ridge, which will form the ovary and the testes and all the genital organs and all. And the lateral one is called the nephrogenic cord, okay.
दिस इज कॉल्ड द नेफ्रोजेनिक कॉर्ड. अगेन वेरी सिंपल डायग्राम आई एम शोइंग बोथ यूजी रिज एंड नेफ्रोजेनिक कॉर्ड. ओके, किसी को कोई डाउट, एनी प्रॉब्लम? अभिलाषा कहाँ है? क्या बोल रहे हो? आई एम नॉट गेटिंग. देयर इज नो अभिलाषा इन दिस क्लास. आकांक्षा, सॉरी. एनीवे, दिव्यांश ठीक है, दोनों एंड में समझ में आ रहा है. यहां दिव्यांश से आकांक्षा तक, ओके. सो दिस आर द टू पार्ट्स. ओके, नाउ आई टोल्ड यू व्हाट दिस नेफ्रोजेनिक कॉर्ड, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर. ओके, वेरी इज दैट स्टिक? दिस इज अ सपोजिंग एक गंदा सा आ गया है. This is the nephrogenic cord, okay, which is there. So this has been divided into three parts: pronephros, mesonephros, and metanephros. Okay, this has been divided into three parts: pronephros, mesonephros, and metanephros. Okay, and let us combine the diagrams that I have drawn before. So supposing this is the primitive rectum and the primitive urogenital sinus, okay? And what we have is a pronephros a mesonephros and a metanephros, okay, and we also have a duct which is opening into the pulp, into the pulp, primitive urogenital sinus, okay. इस तरह से देखो, सिंपल डायग्राम है. प्रोनेफ्रॉस जो था यहां पर ट्यूब्यूल बनाया था, ओके. लेट मी यूज द सेम कलर. तो सबसे पहले लेट्स जस्ट फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग. नथिंग वॉज फॉर्म्ड. व्हाट वॉज फॉर्म्ड वॉज द प्रोनेफ्रॉस एंड द प्रोनेफ्रिक डक्ट विच वॉज ओपनिंग इन टू द cloaca. Let's call it cloaca, not even primitive urogenital sinus. Opening into the cloaca, okay? Then this disappeared and the duct disappeared. Then the mesonephric duct was formed and the mesonephric tubules were there, okay? The mesonephric tubules, they disappeared. Some of them remained, which formed the what? Mesonephric tubules disappeared. Some of them remained that formed the हमने बोला था, है ना? ठीक है, बट मीजोनेफ्रिक डक्ट रह गया था, हमने पूरा टेबल भी भेजा था, ओके. एंड दिस डक्ट इज ओपनिंग इनटू द क्रोइका और द प्रिमिटिव यूरोजेनाइटल साइनस. द मेटानेफ्रॉस इज नॉट हैविंग दिस टिब्यूल, इज नॉट हैविंग द डक्ट. ध्यान से देखो, इसका ना टिब्यूल है ना डक्ट है. जो ये प्रोनेफ्रॉस मीजोनेफ्रॉस एक अलग बन रहा था इधर. मेटानेफ्रॉस इज देयर बट इट इज not a part of this duct, it's not a part of the tubule. So don't mix with the two. Pronephros was formed, pronephric tubules were formed. Okay, pronephros means pronephric duct, pronephric tubule. Teen cheeze hui. The pronephros, the duct and the tubule, they all disappeared. They were non-functional, kabhi functional nahi tha, fissures mein raha hoga. Then metanephros, metanephric duct, metanephric tubule. Mesonephros, mesonephric duct and mesonephric tubule. The mesonephros disappeared, the mesonephric tubules
90% disappeared, 10% formed the Vata Indonesia. The mesolithic dust remains. क्या रह गया मीजोलिथिक डस्ट जो खुल रहा है इनटू द क्रोएका और द प्रिमिटिव यूरोजेनाइटल साइनस. इस लोअर पार्ट ऑफ मीजोलिथिक डस्ट से एक यूरेट्रिक बड निकला जो मेटानेस्ट्रॉन की तरफ गया. दिस इज टू बी रिमेंबर्ड, दिस इज द यूरेट्रिक बड. इट इज कमिंग फ्रॉम व्हाट? फ्रॉम द मीजोलिथिक डस्ट. ओके, फ्रॉम द मीजोलिथिक डस्ट, लोअर पार्ट ऑफ द मीजोलिथिक डस्ट, अ यूरेट्रिक बड के जैसे हमने बोला था यूरोजेनाइटल सिस्टम इज फॉर्म फ्रॉम इंटरमीडिएट मेसोडर्म एंड द क्रोएका. पूरा यूरोजेनाइटल सिस्टम ऑफ मेड फ्रॉम इंटरमीडिएट मेसोडर्म एंड द क्रोएका या प्रिमिटिव यूरोजेनाइटल साइनस. उसी तरह किडनी इज फॉर्म फ्रॉम यूरेट्रिक बड एंड द मेटानेफ्रॉस. यूरेट्रिक बड को मैं वाइट से बना रहा हूं. यूरेट्रिक बड, what is urethric bud? It is, what is urethric bud? It is the diverticulum from the mesolithic, lower part of mesolithic duct. अब चलो किडनी की बात कर रहे हैं तो किडनी में है क्या? Let us just talk about the kidney. Kidney would be having a full tank से बनाते आ रहे हो तो ये डायग्राम तो तुम लोग को आसानी से. Okay, a very simple diagram to tell you what is kidney. What is a nephron? Kidney is made up of, unit of kidney is nephron. Okay, it has, now it has two parts, kidney. Okay, one is the nephron, which would mean, nephron would mean the Bowman's capsule, the PCT, proximal convoluted tubule, the loop of Henle, the DCT. Ye pura jo hai, ye kehlata hai नेफ्रॉन. ओके, और ये हमने येलो से बनाया है. येलो से हमने क्या बनाया है? मेटानेफ्रॉन. तो ये पूरा पार्ट जो है ये एस्क्रीटरी पार्ट कहलाता है, एस्क्रीटरी पार्ट. एंड दिस डेवलप फ्रॉम द मेटानेफ्रॉन और मेटानेफ्रिक ब्लास्टेमा, प्रॉपर वर्ड. ओके, तो किडनी का ये पार्ट. और ये जाकर के डीसीटी कहां खुल रहा है? कलेक्टिव डस्ट में. ठीक है, कलेक्टिंग डस्ट पे जाकर के तुम्हारा ऑल द स्ट्रक्चर, द माइनर कैलिक, मेजर कैलिक, पेल्विस, फिर वहां से यूरेटर. तो ये जितनी चीजें हैं ये हमने वाइट से बनाया है. ये किससे बना है? दिस इज फॉर्म फ्रॉम द यूरेट्रिक बड. तो द एक्सक्रीटरी पार्ट और द नेफ्रॉन इज फॉर्म फ्रॉम द मेटानेफ्रिक ब्लास्टेमा. सिंपल. ओके, एंड द कलेक्टिंग पार्ट जो कलेक्ट कर रहा है, विच वुड मीन वॉट? द कलेक्टिंग डस्ट, द माइनर कैलिक, द मेजर कैलिक, द रीनल पेल्विस, द यूरेटर, दे ऑल फाइव थिंग्स आर मेड फ्रॉम द यूरेट्रिक बड. इतना ही सिंपल है कि नहीं? ये डेवलपमेंट ऑफ किडनी है इतना. ठीक है, अब ये दोनों मिलेंगे यहाँ पर, बहुत सारी चीजें होंगी तुम नहीं याद करो, कोई बात नहीं. यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर वेसाइकल बनता है, वेसाइकल फिर पियर शेपेड हो जाता है, फिर एस शेपेड हो जाता है. जब एस शेपेड होता है तो फिर ये एक यहाँ पर वोमेंस कैप्सूल बनाता है. तो वो सब थियोरेटिकल चीजें हैं, बट जो ध्यान आपको लेके जाना है इस क्लासरूम से वो ये है कि कौन सा चीज किससे बन रहा है और वो कहाँ से आ रहा है.
It is here. So TPS two part is PC part of the electron, which is Bohm's capsule, ECT, group of energy, ECT, and they are formed from beta electron or beta electron. Okay. Second is the connecting part that consists of the connecting gap, minor channel, major channel, दो कलर से ड्रॉ कर दो, जिस कलर से मेथान एफ्रॉन बनाए हो उस कलर से ये कर दो, लिख दो, सिर्फ एक्सपीटी मत लिखो, नेफ्रॉन लिखो, लिखो नेफ्रॉन विच इंक्लूड द बोमेंस कैप्सूल पीसीटी लूप ऑफ एंड डीसीटी. ओके, सो राइट आउट अ डेफिनेशन किडनी. डेफिनेशन मतलब फाइनल. अ डेफिनेशन किडनी इज फॉर्म फ्रॉम टू फोर्सेस. अ डेफिनेशन किडनी इज फॉर्म फ्रॉम टू फोर्सेस. The electric bulb to the metal electron, that is metallic glass lemma. Electric current the strength of the metal electron which form is called the metallic glass chamber. We can give it the unit system. One is from the electric bulb and two is from the metal electron, the cells of which are called metallic glass chamber. Then write down a few lines. Electric bulb. Electric bulb is a diverticulum from the lower end of what? जितना बार लिखो उतना याद रहेगा. सेल्स आर कॉल्ड मेटानेफिक ब्लास्टिमा एंड दे फॉर्म द एक्सपीटी पार्ट. दे फॉर्म द एक्सपीटी पार्ट ऑफ द यूरिनरी सिस्टम ऑफ द किडनी. एक्सपीटी पार्ट ऑफ द किडनी दे आर ऑल्सो रेफर्ड टू एज नेफ्रॉन. दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज नेफ्रॉन. This is cool. क्या क्या बताओ? नहीं किसी भी नहीं सबसे पहले किसी भी
किडनी लिखने के लिए तुमको दो चीजें और लिखनी होंगी, ये बना किसने को बता दिया तुमने, बट ये जो बन रहा है ये कहां से बन रहा है, मेटल नेफ्रॉस से, ये था सर्वाइकल रीजन में को नेफ्रॉस जो चला गया, यहाँ किडनी होना भी नहीं चाहिए, यहाँ पर किडनी होता तो कितना दिक्कत होता तुमको, गर्दन में किडनी है, ये था फ्लैपो लंबर रीजन में, ये भी किडनी बनाने में हेल्प नहीं कर रहा है, प्रो नेफ्रॉस ये भी चला गया, मेटानेफ्रॉस जो सेक्रल रीजन में है वहां किडनी बन रहा है, किडनी इज नॉट सपोज टू टेक नो लोड आउट, ओके, तो किडनी नीड्स टू, तो बन तो यहां जाता है, कहां बनता है सेक्रल रीजन में, याद रखना बनता है सेक्रल रीजन में, बट देन देयर इज एसेंट ऑफ किडनी, किडनी का एसेंट होता है, ठीक है, धीरे धीरे होता है, जैसा कि आप लोग का हो रहा है, या मैं उम्मीद कर रहा हूं कि हो रहा होगा कि आप लोग में ऊपर आते जा रहा होगा लेवल, ओके, तो एसेंट ऑफ किडनी कौन सा चीज था जिसका डिसेंट हो रहा था, जब किडनी फीकल बन, वेरी गुड, आप लोग का एसेंट हो गया है, काफी एसेंट हो गया आप लोग को याद है, तो फीकल बन नीचे का किया था और किडनी ऊपर आया था, है ना, क्यों हुआ था, व्हाट वाज द रीजन, डिफरेंशियल ग्रोथ ऑफ posterior abdominal wall, she remembers the most, what's your name, Indu, the differential growth, her class mein ye bahut dhyan se sunti hai aur class ke baad bhi lunch time mein humko lunch nahi karne deti hai, to isliye isko yaad rehta hai zara, to posterior abdominal wall ka differential growth ki wajah se cecal bag niche aa gaya tha aur wahi reason yahan bhi likhna hai, kidney upar bhi usi reason se aata hai, so write down ascent of kidney, the ascent of kidney, right now, the kidney that forms lies in the sacral region, the kidney that forms lies in the sacral region, kidney when with pulkit, ye ascent of kidney jo hai, किडनी एसेंड एंड कम टू लाई इन द लंबर रीजन, एक्स्ट्रा अगर कुछ पॉइंट्स लिखना चाहते हो, तो जब सेक्रल रीजन में था तब उसे लैटरल सेक्रल आर्टरी एब्डोमिनल एओर्टा का सेक्रल आर्टरी सप्लाई कर रहा था, लैटरल सेक्रल आर्टरी, और जब लंबर रीजन में आता है तो जैसे जैसे ऊपर आता है तो उनके आर्टरी भी बदलते जाते हैं, ठीक है, तो जब लंबर रीजन में आता है तो लैटरल स्प्लैंकनिक आर्टरी सप्लाई करता है, जिसको हम रीनल आर्टरी बाद में बन जाता है, ओके, तो व्हेन इट इज इन द सेक्रल रीजन इट इज सप्लाइड बाय द लैटरल सेक्रल आर्टरी, व्हेन इन द लंबर रीजन इज सप्लाइड बाय द रीनल आर्टरी व्हिच इज द लैटरल स्प्लैंकनिक ब्रांच, को बाद में पढ़ोगे, तो ये याद रखना कि नीचे रहता है, अब बोलिए ये जो नीचे रहता है ऊपर आता है, आता ही है, आ ही जाता है, तो मैं बता क्यों रहा हूं, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, what is the significance of this, significance ye hai ki as a doctor if you are doing a radiography or a ultrasound and it has happened with me and you have found the left kidney and you are looking for the right kidney and patient ko palat palat ke charo taraf se dekh rahe ho kidney nazar hi nahi aa raha hai to tumhe turant मुझे याद कर लेना कि सर ने बोला था कि ये नीचे से ऊपर आता है तो नॉन एसेंट ऑफ द किडनी अगर नहीं हुआ है तो वो नीचे ही होगा तो नीचे भी ढूंढना ठीक है तो ये बहुत मिलता है ऐसा नहीं है कि नहीं मिलता है किडनी तो किडनी अगर नहीं राइज किया तो कहां रहेगा सेक्रल रीजन में दूसरा राइज किया बट पूरा नहीं किया तो लोअर लंबर रीजन में और कर गया तो फिर अपर लंबर रीजन में ठीक है तो बहुत पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है अपनी जगह पर नहीं हो के थोड़ा नीचे मिले हो सकता है एकदम नीचे मिले ठीक है तो बहुत सारी चीजें हैं जो दिमाग में इसीलिए पढ़ाया जाता है आप लोगों को ये सब क्यों बताया जा रहा है एसेंट एंड ऑल दैट बिकॉज यू शुड नो हाउ इट हैपेंस एंड इट माइट नॉट हैव हैपेंड इट कुड जस्ट बी इन द वेरी प्रिमिटिव स्टेज ओके आई एम सॉरी आई डोंट लुक एट द फर्स्ट बेंचर्स उधर ही देखते हैं थोड़े लंबे भी हैं तो ऐसे करने में ये होता है
अब मैं तुम लोगों को भी देख के पढ़ाऊंगा। तो पहला चीज एसेंट ऑफ किडनी, दूसरा चीज रोटेशन ऑफ किडनी। बिना रोटेशन का तो कुछ भी नहीं होता है बॉडी में। तो सपोजिंग किडनी जब डेवलप होता है तो द रीनल पेल्विस स्पेसेस एंटीरियरली लाइक दिस नॉर्मली जब डेवलप होता है एंड देन देयर इज अ रोटेशन एंड देन द रीनल पेल्विस कम्स टू लाई इमीडिएटली। तो एसेंट ऑफ किडनी पहले नीचे ही रहेगा, फिर ऐसे एंटीरियरली रहेगा, फिर ऐसे होगा, फिर ऊपर भी आएगा। तो दो इज इट पॉसिबल कि मिले ही नहीं एक साइड में है। दिस इज ए जेनेसिस ऑफ किडनी। हो सकता है कि वन किडनी, बहुत लोगों के पास सिंगल किडनी मिलता है। तो इफ यू कांट फाइंड एनी वेयर, अब ये नहीं पुलकित कि यहां नहीं मिला तो जबरदस्ती नीचे कुछ दिखा करके कह दो कि ये नीचे है। हो सकता है हो ही नहीं, तो वो भी ध्यान रखना है। नीचे भी नहीं मिला, कहीं भी नहीं मिला, आप किसी और चीज को किडनी मत बना देना। हाँ हाँ, ये देख के किडनी ऐसा लग रहा है, होगा सीकम, ठीक है। तो हो सकता है नहीं हो, यू हैव टू रिमेंबर। सो एनोमलीज ऑफ किडनी, वन ए जेनेसिस, नो किडनी। एक्चुअली तुम लोग को बताएं, अगर कुछ भी होगा ना तो इसमें अगर नहीं याद है तो ए जेनेसिस लिख देना, डुप्लीकेशन लिख देना, हर चीज में होता है ये सब। नहीं भी होगा तो हम लोग को लगेगा कि अच्छा होता होगा, हम शायद नहीं जानते हैं, भूल गए हैं। तो बहुत कॉन्फिडेंटली लिखना। हमारे सर लोग बहुत हेल्प करते थे एग्जाम में। हम लोग बहुत गंदे होते हैं बट एग्जाम में अच्छे हो जाते हैं, इतना मैं बता दूं। एग्जाम वाले दिन हम लोग अच्छे इंसान, क्योंकि भीतर से हम लोग अच्छे ही हैं, गंदे नहीं हैं, बाहर से चिल्लाते डांटते हैं बस। तो हमारे एक टीचर थे, वो हम लोग ऐसे ही हेल्प करते थे। वो फिजियोलॉजी में था तो हम लोग से पूछा जाता था हार्मोन लेवल इंक्रीजेज और डिक्रीजेज। तो कहते थे तुमको नहीं आता है ना, तो तुम बस बोल देना कि हाँ इंक्रीजेस डिक्रीजेस, नहीं तो कहना इट क्रीजेस। तो हम जैसे कहते थे सर इट क्रीजेस, यस इंक्रीजेस, तो वो उसमें ऐड कर देते थे। सही जानता है लड़का, तो एक्सटर्नल जनरली बुढ़े होते हैं, थोड़ा कम सुनाई देता है, तो ऐसे ही उनको लगता होगा अच्छा हाँ देखिए जानता है। तो क्या होता है, लेवल बढ़ता है घटता है, आंसर इट क्रीजेस डिक्रीजेस, सही बोला। तो हम लोग हेल्प तो करते हैं लास्ट में बट करते हैं, उसके पहले तक हम लोग दुश्मन की तरह रहते हैं। तो एनीवे, ए जेनेसिस इज वन। सेकेंड इज, बहुत छोटा सा किडनी मिल सकता है, हाइपोप्लेशिया ऑफ किडनी। हाइपोप्लेशिया ये सब टर्म है, हाइपोप्लेशिया मीन स्मॉल किडनी, छोटा सा किडनी मिला। थर्ड इज हाइपरप्लेशिया, हाइपो है तो हाइपर भी कर दो, बहुत बड़ा किडनी, लार्ज किडनी। ओके, हाइपोप्लेशिया स्मॉल किडनी, हाइपरप्लेशिया लार्ज किडनी। ओके, वन थिंग, द यूरिन इज बीइंग फॉर्म्ड, ठीक है। द यूरिन इज बीइंग फॉर्म्ड, इट्स गिवन गोइंग थ्रू द ग्लोमेरुलस, पीसीटी, लूप ऑफ एनले, डीसीटी, कलेक्टिंग टक्ट एंड ऑल दोज एंड कमिंग। सपोजिंग देयर इज अ ऑब्स्ट्रक्शन, और मे बी यहां पर ये ज्वाइन नहीं किया है, अलग हो गया है डेवलपमेंट में, ठीक है। या आफ्टर डेवलपमेंट, अपना एम्ब्रियोलॉजी की बात कर रहे हैं तो हम डेवलपमेंट बात करेंगे, बट हो सकता है एक्वायर्ड बात अगर करें तो, अगर मान लो कि यहां पर एक बड़ा सा ट्यूमर है जो प्रेस कर रहा है और ये ब्लॉक हो रहा है, या यहां पर हो रहा है पेल्विस ब्लॉक हो रहा है, यहां पर एक बड़ा सा ट्यूमर है पेल्विस में, रीनल ट्यूमर आर वेरी कॉमन, कार्सिनोमाज एंड ऑल। सो व्हाट विल हैपन, द यूरिन विल नॉट बी एबल टू गो टू द ब्लैडर। ओके, इट हैज इवेंचुअली टू रीच द ब्लैडर। So what will happen? Urine will collect, start collecting. So वो kidney large होता जाएगा and it will become a huge kidney with large urine
स्पेसेस ओवर देयर, यूरिनरी स्पेसेस, यूरिन भर जाएगा और बड़ा हो जाएगा. व्हाट इज दिस कॉल्ड? एनी ऑब्स्ट्रक्शन लीडिंग टू कलेक्शन ऑफ यूरिन एंड ऑन द किडनी, एंड द किडनी ब्लोट्स अप, बिकम्स लार्ज एंड यू कैन सी द किडनी में आप बहुत बड़ा स्पेसेस, ब्लैडर टाइप का एकदम स्पेसेस दिखेंगे विथ यूरिन इन इट. बल्कि तुमको मैं बताऊं, यहां हम तो अल्ट्रासाउंड क्लिनिक था मेरा, लाइक होल थिंग इज ये, एंड जो टिश्यूज हैं वो बहुत कम रह जाते हैं, बस केवल इस तरह से पूरा ब्लैडर टाइप का हो जाता है. और बहुत कॉमन है, यूरेटर में स्टोन है, जनरली हर बार नहीं होता है, बट यूरेटर में स्टोन है, पास नहीं कर पा रहा है या कम पास कर पा रहा है, कम पास करेगा तो थोड़ा सा बढ़ जाए. दिस इज कॉल्ड एज हाइड्रोनेफ्रोसिस. Remember this term, hydronephrosis. This is only when there is obstruction to the outlet. It can be obstruction to the ureter, to the pelvis, okay, or to the yeah. So this is hydronephrosis. Hydronephrosis. Hydro. Hydronephrosis of the kidney. Okay, this is because of obstruction generally to the ureter and pelvis. Okay, then agenesis, hypoplasia, hyperplasia, hydronephrosis, duplication of kidney. हम लोग का तो already दो होते ही हैं, तो duplication क्या हुआ? Duplication मतलब कि दो के अलावा एक side में दो और plus इधर एक, ठीक है? So duplication can be seen. हो सकता है तुम्हें दो किडनी मिले, आप जरूर देख लेना, हो सकता है कि दूसरे साइड वाला इधर आ गया हो, क्योंकि वो भी होता है, मैं बताने जा रहा हूं. तो डुप्लीकेशन मीन्स टू किडनीज ऑन द वन साइड एंड वन ऑन द अदर साइड. ओके, डुप्लीकेशन, एंड दैट्स व्हाई एम्ब्रियोलॉजी बिकम्स इंपॉर्टेंट, बिकॉज दीज थिंग्स शुड बी बॉर्न इन माइंड दैट दीज थिंग्स कैन हैपन, डुप्लीकेशन ऑफ किडनी. नाउ what are the anomalies depending on the shape of the kidney, the shape of the kidney. Very interesting thing. Suppose it is the aorta. Generally the lower pole, but upper pole may be ho sakta hai, theek hai, it can happen in the upper pole also, but generally lower pole mein milta hai, upper pole may be connected ho sakta hai, but generally lower pole mein. Ek question aapko ke liye, agar wash to kidney hai, so will there be effect of kidney? Yes or no? If yes, fine. If no, why?
आ ही नहीं सकता, इसको रोक देगा, अटक जाता है. तो इट विल नेवर गो अबव द लेवल ऑफ इंटीरियर मेडेंटिक आर्टरी. तो अगर हॉर्स शू कितनी है, इट विल बी लो डाउन. कई बार क्या होता है ना कि किडनी जो है दोनों किडनी फ्यूज होकर के मिडलाइन में हो जाता है. एंड यू नो व्हाट इज इट कॉल्ड, दोनों फ्यूज करके मिडलाइन में आ गया, फ्यूज है किडनी. एनी गेस? इट इज कॉल्ड पैनकेक किडनी. पैनकेक इसी शेप का होता है ना गोल का. तो हॉर्स शू किडनी, पैनकेक किडनी. तो जब भी पैनकेक का होने से याद कर देना, पैनकेक किडनी दोनों किडनी यूज कर दिया. देन यू कैन हैव जानोगे कौन सही साइड वाला किडनी है और कौन आया हुआ है, कौन मेहमान है. अगर मान लो दिस इज अ नॉर्मल राइट किडनी और ये लेफ्ट साइड से इधर आया है, तो अगर लेफ्ट साइड से आया है तो इसका यूरेटर इसी साइड से जाएगा. ठीक है, तो यूरेटर विल ऑलवेज मूव फ्रॉम द साइड वेरी गुड थिंग शी सेड. लेट्स टॉक अबाउट द पोजिशनिंग ऑफ द किडनी. पोजिशनिंग द नॉन एसेंट ऑफ किडनी, इसके तीन पॉसिबिलिटीज है. क्या है इसका पॉसिबिलिटी है कि एसेंट नहीं किया. द राइट ऑफ पोजिशन ऑफ किडनी, एनोमली ऑफ पोजिशन, एनोमली ऑफ पोजिशन कहाँ कहाँ रह सकता है लोग बताओ. पहला सेक्रल किडनी, सेकेंड कहां रह सकता है लोअर नंबर, वेरी गुड लोअर नंबर. थर्ड कहां रह सकता है थोरैसिक, ऊपर चला गया है, इतना ऊपर गया, इतना तेजी से गया कि हम थोरैसिक किडनी बहुत रेयर है, बट है रेयर. रोटेशन में बोलो बोलो, रिवर्स रोटेशन, रिवर्स रोटेशन.
रिलेशन है एंट्रोलैटरली. तो दीज आर आई वे आई एम मोर की तुम अपना डेवलपमेंट याद रखो, ये तो तुम लोग अपना याद करके देख के बना के सोच के कर लोगे. चल रहे ये सब हो रहा है के फॉर्टू ये सब लिख लोगे, एसएन वाला लिख लोगे, सेक्शनल नंबर लोअर नंबर थोरैसिक रोटेशन पे लिख लोगे, एंटीरियर एंट्रोमीडियल एंट्रोलैटरल है ना लिख लोगे. व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट इज अ कंडीशन व्हिच आई विल गिव यू सम शॉर्ट नोट, मैं अभी बता दे रहा हूँ. मैंने बोला था ना कि जब ध्यान से सुनना एक मिनट, जब कोई भी ब्लॉकेज होगा पेल्विस में या यूरेटर में तो क्या होगा, किडनी फाइब्रोनेक्रोसिस हो जाएगा है ना, हमने बोला था. बट यहाँ पर अगर ब्लॉकेज हो रहा है ठीक है इन द नेफ्रॉन, देन इट विल नॉट लीड टू हाइड्रोनेक्रोसिस, क्योंकि इस तरह के नेफ्रॉन तो बिलियंस हैं, तो दो चार नेफ्रॉन में होने में क्या होगा, तब क्या होगा, यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ बन जाता है. क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर कनेक्ट नहीं किया है, यहाँ पर जब डेवलपमेंट था तो ये बंद हो गया है, तो यहाँ पर जब यूरिन बन रहा है तो एक छोटा सा सिस्ट बना दिया. सिस्ट इज अ लोकलाइज कलेक्शन ऑफ फ्लूइड. व्हाट इज सिस्ट? इट्स अ लोकलाइज कलेक्शन ऑफ फ्लूइड. यहाँ पर फ्लूइड इज यूरिन, हर जगह यूरिन नहीं होता, यहाँ यूरिन है, तो ये रीनल सिस्ट बन जाता है. तो बहुत कॉमन, मतलब रीनल सिस्ट तो तुम्हारे घर में या परिवार में भी मिल जाएगा. रीनल सिस्ट इज अ वेरी कॉमन, तुम देख रहे हो, अगर किसी का अल्ट्रासाउंड करोगे तो बहुत केसेस हमें मिलते थे, तो नॉर्मल होता है, एक दो सिस्ट बना हुआ है. बट अगर बहुत सारे सिस्ट है देन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज कॉल्ड पॉलीसिस्टिक डिजीज. पॉलीसिस्टिक मतलब पॉली मींस मल्टीपल किडनी. नाउ दिस इज पॉलीसिस्टिक किडनी इज अ कंजेनाइटल कंडीशन. अ चाइल्ड में बी बॉर्न विद अ पॉलीसिस्टिक किडनी. इतने सिस्ट बन जाते हैं उसमें कि रीनल टिश्यू बिल्कुल ही कॉम्प्रोमाइज हो जाता है. द रीनल टिश्यू इज कॉम्प्रोमाइज एंड द पेशेंट फाइनली हैज टू आइदर गो थ्रू अ डायलिसिस, बट मोस्टली रीनल ट्रांसप्लांट, एंड द पेशेंट डाइज. एंड ऑल दिस ट्रांसप्लांट आर मोर रीसेंट थिंग. अर्लियर पॉलीसिस्टिक किडनी, नाउ देयर आर टू टाइप ऑफ पॉलीसिस्टिक किडनी. वन इज adult polycystic kidney and one another is the in the infant newborn mein. Theek hai, your homework is to study in detail about the polycystic kidney, which is autosomal dominant, which is autosomal dominant, which is autosomal recessive, which is serious, which is less serious. Okay, both are having cyst. Okay, which is diagnosed at an early age, which is later, wo to naam se hi adult wala baad mein manifest karega. Which is having a good prognosis, which is having a bad prognosis. So, polycystic kidney par karana. Polycystic kidney. Okay? And if you find something nice and if you can write down in the group polycystic kidney, I'll be happy. You can send it to me. If I like it, I will put it in the group with your name. The two varieties of polycystic kidney. Okay? Another thing is aberrant रीनल आर्टरी. ये सब जो पोजिशन शेप वाला वो तो चलो इट्स मोर लाइक फन, मतलब नॉट फॉर समवन हैविंग इट, फॉर समवन राइटिंग एन एग्जाम की ठीक है, सेक्रल किडनी, दिस किडनी, दैट किडनी, पैनकेक, हॉर्सशू. बट पॉलीसिस्टिक किडनी इज अ कंडीशन विच यू विल कम अक्रॉस, विच विल कम, यू कम अक्रॉस एज अ शॉर्ट नोट ऑल्सो. पॉलीसिस्टिक किडनी यू विल डेफिनेटली गेट इट इन मेडिसिन एंड सर्जरी ऑल्सो. ओके, व्हाट्स द टाइम? 55, 59. And second thing is aberrant kidney. I'll tell you what is aberrant kidney and then I'll leave you. हमने कहा था जब किडनी नीचे था, ठीक है, सुन लो, तो उसको सप्लाई कर रहा था सेक्रल आर्टरी, लैटरल सेक्रल आर्टरी. बाद में ऊपर आया तो उसे सप्लाई करने लगा रीनल आर्टरी. अगर रीनल आर्टरी के अलावा वो सेक्रल आर्टरी अभी भी सप्लाई कर रहा है, then that is a aberrant aberration. The aberrant renal artery, when the artery which was supplying initially is still there, so this can be seen.
और जनरली व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट इज आई टेल यू